सिस्मोलॉजी के लेक्चर्स पर मैंने कुछ एमसीक्यूज तैयार किए हैं, और उन एमसीक्यूज को पढ़कर आप अपने आप को इवेलुएट कर सकते हो। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, फ्रॉम द स्पेस द प्लेनेट अर्थ अपीयर्स एज ए राउंड बॉल दैट शाइन्स। स्पेस से अर्थ कैसे दिखाई देती है? रेड, येलो, ग्रीन, ब्लू। इट इज सी, ब्राइट एंड ब्लू। योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द एवरेज रेडियस ऑफ अर्थ इज टेकन एज। अर्थ का रेडियस एवरेज कितना लिया जाता है? 6000 किलोमीटर, 6400 किलोमीटर, 7000 किलोमीटर, 8500 किलोमीटर। ये है बी, योर आंसर इज बी, 6400 किलोमीटर। द टेम्परेचर इन द इंटीरियर ऑफ अर्थ इंक्रीजेस विद इंक्रीजिंग द डेप्थ बाय 1 डिग्री सेंटीग्रेड फॉर एवरी 32 मीटर्स, 50 मीटर्स, 62 मीटर्स, 100 मीटर्स। द टेम्परेचर ऑफ अर्थ इंक्रीजेस when we go inside the earth, and the this increase of 1 degree is with 32 meters, and A is your answer. Next, what is not identified interior layer of earth? कौन सी identified layer नहीं है earth की? Earth की तीन layers होती हैं, आप मैंने आपको बताया है, crust, mantle and core। इसमें sea, rocks and sand कोई भी layer earth की नहीं है, so your answer is C, क्योंकि उसने नहीं पूछा कौन सी layer नहीं है। Now next question is, fifth, the crust is mainly made of material rich in, uppermost part of the layers is crust, ये किस किस material से बनी हुई है? ज्यादातर ये material कौन कौन से? Silicon, aluminium, magnesium, both A and B, silicon और aluminium, सबसे ज्यादा मात्रा इसमें सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की पाई जाती है। सो योर आंसर इज डी, बोथ ए एंड बी। योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द इंटीरियर लेयर ऑफ अर्थ आउटर कोर एक्स एज सॉलिड, लिक्विड, गैस, नन ऑफ द अबव। इंटीरियर सबसे नीचे की लेयर कोर है, कोर की भी दो लेयर्स होती हैं, अपर कोर और इनर कोर। अपर कोर लिक्विड होता है, इनर कोर सॉलिड होता है, तो इसने आउटर कोर पूछा है, आउटर कोर इज अपर कोर, दैट इज B, liquid, your answer is B. So next question is, the interior layer of the earth, inner core, X is, अभी मैंने बताया कि कोर के दो पार्ट है, इनर कोर और आउटर कोर। आउटर कोर लिक्विड होता है, इनर कोर सॉलिड होता है, सो योर आंसर इज ए, सॉलिड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, विच इंटीरियर लेयर ऑफ अर्थ इज कैलकुलेटेड टू हैव ए रेडियस 3470 किलोमीटर, ए लिटिल मोर देन हाफ द अर्थ टोटल रेडियस। Crust, mantle, core, none of the above. Core is the largest layer, that is more than half of the Earth's radius. So your answer is C, core. Your next question is, earthquake S wave cannot travel through the Earth's interior layer. Earth ki interior layer mein si S wave kis layer se pass nahi hoti? Outer core, inner core, crust, mantle. Outer core liquid hai, inner core solid hai. Crust or mantle, they are solid and semi-solid. And S wave, आप liquid में से travel नहीं कर सकते. So your answer is A, outer core, liquid. Your next question is, earthquakes mainly occur in the interior layer of the earth. Earthquakes किस layer में सबसे ज्यादा होते हैं? Core, mantle, crust, inner core. Crust में सबसे ज्यादा earthquake होते हैं. So your answer is C. Next question is, study of earthquakes and seismic waves is called, earthquake की study और seismic waves जिसमें आती है उसकी study वो हम क्या बोलते हैं, किस subject के अंदर आती है? Crustal studies, geophysics, geology, seismology. Seismology is science of earthquakes and earthquake studies. Its definition is this. So your answer is D, seismology. Okay, your next question is, earth science concerned with the solid earth, the rocks of which is composed, and the process by which the change over time is called. Earth के अंदर rocks की study, इनकी age क्या है और कैसे ये बनी है, उसको हम क्या, कौन सी study बोलते हैं? Seismology, geophysics, geology, chronology. Geology ऐसी science है जो कि earth के अंदर की solid structures को की study करती है. That is, your answer is C. Geology. Next question is, earth science
concerned with the physical process and physical properties of the earth and its surrounding space, environment, and the use of quantitative method for their analysis is called seismology, geophysics, geology, geography. Physical property geophysics में पढ़ाई जाती है earth की. So its answer is B, geophysics. Your next question is, seismology is a branch of seismology. किस science की branch है? Physics, geophysics, geology, crustal studies. Physical properties of earth are taught under the geophysics, and seismology is a branch of geophysics. So your answer is B, geophysics. Your next question is, a related field that uses geology to infer information regarding past earthquakes is known as past ki jitne bade bade earthquake hue hain unki study kis subject ke under ki jati hai? Modern seismology, geophysics, advanced geology, paleo seismology. Purani cheezon ki study paleo hoti hai. So iska answer hai D, paleo seismology. Okay, your next question is, who is considered to be the father of modern science? Modern science ke father kis scientist ko mana jata hai? Newton, Galileo, Milne, Hardy, Oldham. Galileo ने कई फील्ड्स में रिसर्च किया है. सो गैलीलियो को मॉडर्न फिजिक्स का फादर कंसीडर किया जाता है. इट्स आंसर इज बी, गैलीलियो. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डिफरेंस बिटवीन ग्रीनविच मीन टाइम एंड इंडियन स्टैंडर्ड टाइम इज 6 आवर्स, 5:30 आवर्स, 6:30 आवर्स, 12 आवर्स. इंडियन स्टैंडर्ड टाइम इलाहाबाद के पास से लिया हुआ है, जो कि सारे इंडिया में एक जैसा टाइम मिलता है. तो ग्रीनविच मीन टाइम और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में कितना डिफरेंस है? यह है बी, 5.5 घंटे का. योर आंसर इज बी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, डिफरेंस बिटवीन यूनिवर्सल कोऑर्डिनेटेड टाइम एंड इंडियन स्टैंडर्ड टाइम इज यूटीसी और आईएसटी में क्या डिफरेंस है? यूटीसी और जीएमटी एक जैसे टाइम होते हैं. सो आईएसटी और यूटीसी का टाइम डिफरेंस भी बी, 5:30 आवर्स ही होगा. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अक्रेंस ऑफ वास्ट मेजोरिटी ऑफ अर्थक्वेक्स इन द अर्थ इज ड्यू टू, सबसे ज्यादा अर्थक्वेक किसके कारण होते हैं? ओशियन माइक्रोसिज्म्स, वोल्केनोस, एटमॉस्फेरिक इफेक्ट्स, प्लेट टेक्टोनिक्स. सो योर आंसर इज डी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आफ्टर द अर्थक्वेक इज ओवर द प्रोसेस ऑफ स्ट्रेन बिल्डअप ऑफ रॉक्स एंड कमिंग बैक टू देयर ओरिजिनल पोजिशन इज ड्यू टू, दैट इज ए, न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, इलास्टिक रिबाउंड थ्योरी, ग्रेविटी, ग्रेविटेशन. सो योर आंसर इज बी. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इन इंडिया अकरेंस ऑफ वॉल्केनिक अर्थक्वेक्स इज इन पेनिनसुलर इंडिया, हिमालयस, बैरन आइलैंड, राजस्थान. इंडिया में वॉल्केनो एक ही जगह पाई जाती है, जो कि अंडमान निकोबार के पास बैरन आइलैंड है. बाकी किसी भी जगह वॉल्केनो नहीं पाई जाती. तो सो इंडिया में सी, बैरन आइलैंड के पास अर्थक्वेक होते हैं. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सिस्मोलॉजी स्टडीज डू नॉट डील विद, सिस्मोलॉजी की स्टडी इनमें किससे डील नहीं करती? इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, सर्च ऑफ साल्ट, ऑयल, मिनरल ओर एक्सेट्रा, टू डिटेक्ट न्यूक्लियर बॉम्ब्स टेस्ट, डी, स्टडी ऑफ सीवेज. योर आंसर इज डी. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, accumulation of stress on rocks inside the earth is due to, rocks par stress kis karan hota hai? Drifting of continents, shortening of earth's crust, disturbance of mass distribution on the surface, all of the above. So your answer is all of the above. Your next question is, which is not natural earthquake? Prakritik earthquake in mein se kaun si nahi hai? Tectonic earthquake, oceanic microseism, volcanic earthquake, reservoir induced earthquakes. Your answer is D, reservoir induced earthquakes. So next question is, which phenomena do not create microseism? छोटे छोटे अर्थक्वेक इनमें से कौन सा फिनोमेना क्रिएट नहीं करता? विंड, साइक्लोनिक स्टॉर्म, सी वेव, जेट स्ट्रीम. विंड का आंसर इज डी, जेट स्ट्रीम. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पॉइंट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ वर्टिकली अबव द प्लेस ऑफ ओरिजिन ऑफ एन अर्थक्वेक इज कॉल्ड, एपिसेंटर, फोकस, एपिसेंटर, फॉल्ट. फोकस आंसर इज सी. योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ओरिजिन टाइम ऑफ अकरेंस ऑफ एन अर्थक्वेक इज टेकन एज, अर्थक्वेक जब अकर होता है तो उसका एक ओरिजिन टाइम होता है, जहां से जिस टाइम पर वो
स्टार्ट होता है वो कहां से लिया जाता है? एपिसेंटर से, प्लेस ऑफ ऑब्जर्वेशन, हाइपोसेंटर, फॉल्ट इज टेकन फ्रॉम द हाइपोसेंटर व्हिच आल्सो विल सी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज रप्चर जोन आफ्टर अकरेंस ऑफ एन अर्थक्वेक इज. अर्थक्वेक के बाद टूटा हुआ जोन कौन सा होता है? पृथ्वी के अंदर होता है या बाहर होता है, ये आपको सोचना है. ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, इन साइड द अर्थ, एट एपिसेंटर, एट प्लेस ऑफ ऑब्जर्वेशन. प्लेस रप्चर जोन, हाइपोसेंटर और फोकस, एपिसेंटर, फॉल्ट. इट इज हाइपोसेंटर और फोकस. फोकस या हाइपोसेंटर एक ही पॉइंट को बोलते हैं. वहीं से अर्थक्वेक स्टार्ट होता है, ओरिजिन टाइम होता है और सिस्मिक वेव्स भी वहीं से स्टार्ट होती है. सो योर आंसर इज बी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फोकल डेप्थ ऑफ एन अर्थक्वेक इज डिस्टेंस बिटवीन. सो दैट इज रप्चर एंड फोकस, फोकस एंड प्लेस ऑफ ऑब्जर्वेशन, हाइपोसेंटर एंड एपिसेंटर, फॉल्ट पॉइंट. योर आंसर इज सी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज द रीजन फॉर डैमेज ऑफ बिल्डिंग ड्यूरिंग अर्थक्वेक इज ड्यू टू. अर्थक्वेक के दौरान बिल्डिंग्स गिर जाती है वो किसके कारण गिरती है? वेट ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग का अपना वेट है, एस वेव के कारण है, पी वेव के कारण है, या मोमेंट ऑफ इनर्शिया के कारण है. अब इट इज ड्यू टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया. सो योर आंसर इज बी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया. नेक्स्ट क्वेश्चन इज ज्योग्राफिकल स्टैटिस्टिक्स ऑफ इंडिया शोज दैट ऑलमोस्ट लेस ऑफ द लैंड इज वल्नरेबल टू अर्थक्वेक्स. इंडिया में अर्थक्वेक प्रोन एरिया कितना है? तो ये आधे से थोड़ा सा ज्यादा है. तो इच आंसर इज बी, 54%. नेक्स्ट क्वेश्चन इज इंडियन प्लेट इज ड्राइविंग इनटू यूरेशियन प्लेट एट ए रेट ऑफ अप्रोक्सीमेटली. इंडियन प्लेट जो है 47 मिलीमीटर पर ईयर उसकी मोशन है. सो योर आंसर इज बी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज इट इज ट्रू दैट अर्थक्वेक डू नॉट किल द पीपल बट डैश किल द पीपल. योर आंसर इज बी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज which is not a seismic hazard, seismic liquefaction, such as cyclone, ground displacement. भूकंप से liquefaction दलदल भी बन जाती है, such as पानी बाहर चले जाता है, जैसे बड़ी बड़ी झीलों का, समुद्र का, नदियों का पानी बाहर चले जाता है, नुकसान करता है. ग्राउंड डिस्प्लेसमेंट, ग्राउंड भी इधर उधर डिस्प्लेस हो जाता है, टूट जाती है चट्टाने. अब साइक्लोन, साइक्लोन तो अर्थक्वेक से आता नहीं है. सो योर आंसर इज साइक्लोन. आज आपने सिस्मो के 35 क्वेश्चन किए हैं और आपने आपको कुछ काफी कुछ एवेलेबेट भी किया होगा. इसके आगे के क्वेश्चन मेरे नेक्स्ट लेक्चर में देखिए और फिर अपने आपको देखिए आप कहां से निकलते हैं. थैंक यू.